نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم الحنين الرؤوف الرحيم. سبحان الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم. مولاي صل وسلم دائما ابدا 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 على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وبناته وأوشاكه اجمعين. سو بار شکر اس پیدا کرنے والی ذات کا جس کی عنایت کردہ توفیق اور فضل و کرم سے اس مختصر اور فانی زندگی میں ایک بار پھر ماہ ربیع الاول کے بابرکت ایام اور آج کی شب ہم ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گزارنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. جس طرح آج ساری رات ذکر مصطفیٰ سننے سنانے میں گزر رہی ہے، دعا ہے زندگی جتنی باقی ہے اللہ اسی کام میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم و محتشم معزز سادات عزام، ذی قدر علماء کرام، متم المقام حضرت علامہ محمد امین ناصر سیالوی صاحب، قاری محمد سلیم سیالوی صاحب، دیگر علماء کرام، حفاظ دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی قدر، میں میزبان مجلس کو آج کی اس خوبصورت بزم سجانے پر محترم جناب حاجی محمد منیر حسین سیالوی صاحب کو ہمیشہ کی طرح یہ سالانہ محفل نعت سما سجانے پر بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ جن محبتوں سے آپ نے، جس خلوص اور جس عشق کا آپ نے اظہار کیا اور یوں بزم سجائی، اللہ رب العزت آپ کی ساری زندگی اور پھر آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی عشق مصطفیٰ کی دولت عطا فرمائے. میں محترم جناب قاری صاحب کا مشکور ہوں جن کی بروقت دعوت اور اطلاع کے طفیل آپ سے چند گھڑیاں مخاطب ہوں. میں اس لمحے سٹیج میں داخل ہوا جب آپ کو عالم نور کی سیر کرائی جا رہی تھی. زمانے کو بھی بشریت سمجھ نہ آئی، سو مصطفیٰ کی نورانیت کو تو جبرائیل بھی نہ پا سکے. لاہور سے آ کے دو جملے میں ہماری تھکاوٹ دور کی ہے، اب آپ نعرے کا جواب دے کے تھکاوٹ نہیں دور کرتے. حاضرین مکرم، کیا جملہ جو لفظ میرے کانوں میں پڑے وہ اس عظیم ترین جلسے کے تھے کہ جس کی دعوت خدا نے دی تھی اور شریک ہونے والے انبیاء علیہ السلام. اس سے بڑا جلسہ اب کوئی ممکن نہیں. اور جلسے ہوتے ہیں تبلیغ کے، جلسے ہوتے ہیں دین سکھانے کے، جلسے ہوتے ہیں اپنی طاقت دکھانے کے، جلسوں میں تقریریں کی جاتی ہیں، جلسوں میں اپنا فن دکھایا جاتا ہے. علامہ صاحب جس جلسے کی بات کر رہے تھے، وہ اس آخذ اللہ میثاق النبیین، اس میں نماز روزہ حج زکات کی بات نہ تھی. اس جلسے کا ایک ہی مقصد تھا کہ آج کا جلسہ فقط تعارف مصطفیٰ کا ہے. اس اور اس میں کوئی اور شریک نہ ہو سکا سوائے وہ جس کو رب نے بلایا تھا. اور ہمارا عقیدہ آج بھی
कामयाबी वही है कि हर कोई चाहे वो करोड़पति हो, हर कोई जलसे नहीं सजा सकता। मुस्तफा का जलसा वही सजाता है जो मंजूर खुदा होता है। और शरीक होने वाले रात के इस्लाम है, बच्चे भी बैठे हो और सफेद रीछ बूढ़े में बैठा हो और नौजवान भी अपने मोबाइल और इंटरनेट की दुनिया छोड़कर स्टेज की तरफ मुतवज्जे हो, रात आधी बीत चुकी हो मगर आंखों में अभी चमक बाकी हो, जान लो ये आंखें स्टेज नहीं देख रही, ये मदीना देख रही है, ये मदीने वाले को देख रही है। इन आंखों को जाहिरी तौर पर ये चेहरे मगर वो इन कानों से नाम मुस्तफा, जिक्र मुस्तफा और मजलिस मुस्तफा में बैठे हुए। मेरा तो ये अकीदा है, इतने दूर दराज का सफर तय करके यहां पहुंचा हूं मैं। कार्य साहब थकावट की बात कर रहे थे, मैं सफर में नहीं थका था, आपसे मिलने की इंतजार में थक गया था, क्योंकि मैं सरे शाम बैठ गया था, न जाने कैसे जलसा होगा, कैसे लोग होंगे, कितने होंगे, यही सोचते सोचते मेरे 3 घंटे गुजरे, बुलावा आया और अब आपके सामने मौजूद हूं। मगर यहां आके इतना खूबसूरत खिताब सुनने के बाद कि जरूरत तो पूरी हो चुकी है, मेरे कलेमात तालिबेरमाना कलेमात होंगे। नौजवानों की तादाद मेरे सामने ज्यादा है, मैंने जो आयत मुबारक तिलावत करने का एजाज हासिल किया है, मैं थोड़े वक्त में बात पूरी करना चाहता हूं। महफिल सिमा जो आपकी समातों की नजर होगी, उससे पहले थोड़े वक्त में अपनी बात पूरी करना चाहता हूं। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 2 का इकट्ठे जिक्र किया है, एक किताब का और एक नूर का, यानी 2 चीजें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इकट्ठे जिक्र फरमाई, नूर और किताब। मगर इससे पहले खिताब फरमाया कद जाअकुम, अरबी में पता है कद कब आता है, ये कद हटा दे तर्जुमा फिर भी पूरा है, मगर अरबी वाले कद कब लगाते हैं। मैं आपको डिक्शनरियों और सर्फ नाफ की बहसों में उलझाए बगैर सादा समझाऊं अपनी जबान में, जब हम कहते हैं ना हूं मुकदी मुका, अरबी में कद वहां लगता है जहां मुकदी मुकाई जाती है। कद का माने बस, इसके बाद बात नहीं, हूं होर कोई गल नहीं, ये आखिरी बात है, किसी फतवे की जरूरत नहीं, किसी राय की जरूरत नहीं। रब और कुरान कब तब कहता है जब आखिरी पक्की और पीटी हुई बात हो, कब, ये आखिरी बात है बिल्कुल। क्या कब जाओ तहकीक तुम्हारे पास आया, मिनल दा अल्लाह से एक नूर और किताब मुबीन। और ये जो कुम की जमीर है आप सुन के खुश होंगे, वजह को दिल करेगा, उस वजह को फिर कवाली में इस्तेमाल कीजिएगा। ये कुम एक है, अरबी में इस्तेमाल होता है काफ जबर का, उससे मुराद एक जात होती है, अलम नशरा लाका वराफा ना लाका। जब सिर्फ काफ हो तो उससे मुराद एक जात होती है, जब वो कुमा उससे मुराद 2 होते हैं, और जब अरबी में लफ्ज जमीर इस्तेमाल हो कुम उससे मुराद सारे होते हैं। अब कौन से सारे, अल्लाह जल्ला मजदू ने फरमाया जाकुम तुम्हारे पास आया, तुम्हारे पास आया। इसके अवली मुखातिब सहाबा किराम थे जो हुजूर के आसपास बैठे हुए थे, इसके पहले मुखातिब वो थे, कब जाअकुम मिनल्लाह नूर, ए जमाते सहाबा तुम्हें मुबारक हो कि तुम्हारे पास भेजा है अल्लाह ने एक नूर और एक किताब मुबीन है।
अवली मुखातिब सहाबा किराम थे। कुछ बातें और एहसासात ऐसी हैं जो सिर्फ सहाबा के लिए हैं, उनमें दूसरों का हिस्सा नहीं। मगर ये जो कुम की जमीर है ये इतनी वसी है, इसमें ना इलाके की कैद है, ना जगह की कैद है, ना मकान की कैद है, ना समा की कैद है। मक्का में बैठ के कोई कुरान पढ़ेगा तो कुरान से कहेगा मक्का वालों नूर और किताब तुम्हारा है। मदीना में कोई पढ़ेगा मदीने वालों नूर और किताब तुम्हारे पास आया है। पाकिस्तान में कोई पढ़े, फिर कोई छंग में पढ़े, फिर कोई इस बस्ती में पढ़े, फिर कोई इस जलसे में पढ़े। ये कुरान का एजाज और मोचा है कि जब भी कोई कुरान खोलता है कुरान उसी को कहता है जाकब मिनल्लाह नूर, पिछले की बात छोड़ तेरे पास भी नूर भी आया है और किताब भी आई। गुजर गई 14 सदियां पहले सहाबा को भी यही कहा, फिर इमाम आज़म अबू हनीफा को भी यही फरमाया, फिर शेख अब्दुल कादिर गिलानी को भी यही फरमाया, फिर ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी को भी यही फरमाया, पीर मेहर अली को भी यही फरमाया। आज भी तो महरूम ना हो कुरान खोल के पढ़ और पूछ रब ने मुझे क्या दिया है। कब जाको तू रास्ता जंग की एक बस्ती में है मगर महरूम नहीं है, रब ने तेरे घर में भी नूर भी भेजा है और कुरान भी भेजा है, किताब भी भेजी है। कोई जमाना इससे खाली नहीं, जो भी कुरान पढ़ेगा कुरान उसे यही कहेगा तेरे पास आया है। जो भी कुरान पढ़ेगा, और यही हमारा अकीदा है कि जो जहां है उसी जगह पर नूर भी पहुंचता है और किताब भी पहुंचती है। चूंकि मैं आपसे बात कर चुका हूं कि मैं बात जल्द खत्म करूंगा, इस आय मुबारका में जो दो चीजें हैं, पहले तुलबा हैं, कुछ असातिजा बैठे होंगे, उलमा बैठे हैं, पढ़ने पढ़ाने वाले बैठे हैं। पहले तो मैं ये बात समझाऊं कि नूर और किताब का आपस में क्या ताल्लुक है। अल्लाह ने दोनों का इकट्ठे जिक्र किया है, स्टूडेंट्स बैठे हैं, असातिजा होंगे, उलमा होंगे, और फिर अखबार पढ़ने वाले, नावल पढ़ने वाले, किताबें पढ़ने वाले, हर कोई। नूर और किताब का आपस में क्या ताल्लुक है? नूर अरबी का लफ्ज है, हमारे उर्दू में अरबी और फारसी के कई लफ्ज मुश्तमल हैं। हम अरबी के लफ्ज भी उर्दू में शामिल कर लेते हैं और फारसी के भी। नूर अरबी का लफ्ज है, ये हमारी उर्दू में इस्तेमाल होता है कि आज आपके चेहरे पे बड़ा नूर है, आज हर तरफ नूर ही नूर है। नूर उर्दू में इस्तेमाल होता है मगर अपने माना अरबी का नूर है। अगर उर्दू में इसका तर्जमा ढूंढे तो मुनासिब तरीन लफ्ज रोशनी है। नूर का अगर कोई उर्दू में तर्जमा पूछे मुनासिब तरीन लफ्ज वो रोशनी है। कोई कहेगा चमक है, कोई कहेगा क्या, मगर मुनासिब तरीन लफ्ज रोशनी है। और अंग्रेजी में इसका आसान तरीन तर्जमा लाइट, ग्लो या ग्लिटर, वो चमक दमक के लिए इस्तेमाल होता है, मगर इसका मुनासिब तरीन इंग्लिश तर्जमा है लाइट और उर्दू है, बोले क्या बताया, रोशनी। नूर के लिए अब मैं अर्ज करने लगा हूं कि किताब और रोशनी का क्या ताल्लुक है। किताब जिस चीज की भी हो, किताब चाहे पहली दूसरी तीसरी क्लास की हो, किताब चाहे दरसे निजामी की हो, किताब जिस चीज की भी हो, किताब वही पढ़ सकता है जो पढ़ा लिखा हो। अनपढ़ बंदा किताब उठा सकता है, खोल सकता है, देख सकता है, मगर किताब पढ़ने के लिए शर्त है कि बंदा पढ़ा लिखा हो। उर्दू पढ़ा लिखा है तो उर्दू की किताब पढ़ेगा, इंग्लिश पढ़ा लिखा है तो इंग्लिश की किताब। किताब पढ़ने के लिए शर्त है कि वो पढ़ा लिखा हो। बोलिए आप क्या कहते हैं, पढ़ा लिखा बंदा हो और किताब पढ़ लेगा? बोले बंदा पढ़ा लिखा हो और किताब देखे पढ़ सकेगा, नहीं पढ़ सकेगा? पढ़ सकेगा, क्योंकि वो पढ़ा लिखा है, आपने उसे किताब दी वो पढ़ लेगा। एक दिन ऐसा हुआ कि आपने मुफ्ती साहब को किताब दी के पढ़ो,
या आपने हेडमास्टर साहब को किताब दी के पढ़ो, और वो किताब कौन सी थी? पांचवी क्लास की, चौथी क्लास की। मुफ्ती साहब को किताब दी के पढ़े, वो कहते मैं नहीं पढ़ सकता। अच्छा चलो हेडमास्टर साहब को कहते हैं आप पढ़ ले, वो कहेगा मैं भी नहीं पढ़ सकता। अच्छा एडा बड़ा हेडमास्टर थे, पंजवी वाली नहीं पढ़ सकता। हैरानगी की बात है कि एक बंदा एमए है और वो पांचवी वाली किताब नहीं पढ़ सकता। हमने तो शर्त पढ़ी थी कि जो पढ़ा लिखा हो वो किताब पढ़ लेगा। मुफ्ती साहब के हाथ में आपने किताब दी के पढ़िए, इतने बड़े मुफ्ती और अल्लामा है आप किताब नहीं पढ़ सकते। वो कहेंगे नादान, किताब पढ़ने के लिए सिर्फ पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है। जब तक रोशनी का बंदोबस्त न है इल्म कोई काम नहीं आता। रोशनी चराग रोशन किया जाए फिर किताब पढ़ी जाती है। रोशनी सूरज की हो या रोशनी पलक की हो या रोशनी चराग की हो, पहले रोशनी होगी फिर किताब पढ़ा लिखा पढ़ सकता है। रोशनियां ना हो तो कोई पढ़ा लिखा शख्स भी किताब नहीं पढ़ सकता है। सो किताब रोशनी के बगैर फायदा नहीं देती। किताब जितनी अजीम हो, किताब जितनी इल्मी हो, किताब जितनी परफेक्ट हो, रोशनी नहीं है तो कोई कुरान के हर्फों को नहीं पढ़ सकता, कोई कुरान की आयतों को नहीं पढ़ सकता, कोई किताब की आयतों को नहीं पढ़ सकता। आम किताब की बात कर रहा हूं कि रोशनियों के बगैर हर्फ नजर नहीं आते। तो अब बात यहां तक पहुंची कि किताब मोहताज है रोशनी की। रोशनी के बगैर किताब मुबीन नहीं हो सकती, रोशनी के बगैर किताब रोशन नहीं हो सकती। पहले रोशनी का बंदोबस्त करो फिर पढ़ाने का बंदोबस्त करो। पढ़ाना रोशनी का मोहताज है, पढ़ना रोशनी का मोहताज है। या सिराज का हो या कमर का हो या नूर का हो या चराग का हो, जिस चीज की भी हो पहले रोशनी का बंदोबस्त करो फिर किताब के हर्फ नजर आना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, अज़मत और शान मुस्तफा। अब दो चीजें हो गई कि किताब पढ़ने के लिए पहली शर्त थी पढ़ा लिखा होना, दूसरी शर्त थी कि रोशनी, कि जब तक रोशनी ना होगी पढ़ा लिखा शख्स भी किताब नहीं पढ़ सकता। आप इस बात से मुत्तफिक हैं? बोले ना। दो शर्तें कौन सी बताई? एक पढ़ा लिखा होना और एक रोशनी होना। एक पढ़ा लिखा होना, एक रोशनी होना। अब आपसे मैं पूछता हूं कि बंदा पढ़ा लिखा भी हो, किताब भी हो, रोशनी भी हो, किताब पढ़ लेगा? बोले ना। रोशनी भी हो, पढ़ा लिखा भी हो और किताब भी हो, तो किताब पढ़ लेगा? आम किताब की बात कर रहा हूं, अखबार की बात कर रहा हूं। बल्ब जला दे, पढ़े लिखे शख्स के हाथ में किताब देंगे, वो पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा? पढ़ेगा, मगर हर कोई नहीं। जहां किताब पढ़ने के लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी है, जहां रोशनी का होना जरूरी है, वहां आंख का पीना होना जरूरी है। आंख ना हो तो ना किताबें काम आती है, ना रोशनियां काम आती है, ना इल्म काम आती है। अरे ना पीना को किताब भी नजर नहीं आती, रोशनी भी नजर नहीं आती, वो होता जो ना पीना है। आंख हो तो बंदा अबू बकर बन जाता है, आंख ना हो तो साथ रहने वाला अबू जहल का है। कुछ लोग किताबों की फिक्र में हैं, कुछ लोग रोशनियों की फिक्र में हैं। जब तक आंख न खोलोगे तब तक नूर और किताब नजर ना आएगा। पहले अपने आंख के पर्दे हटाओ, सुबह बकवन की सांस से निकलो। अब आंख उठाओगे किताब भी नजर आएगी और नूर भी अंदर नजर आएगा। सुलभ से पहले बिना आंख मांगो चश्मे तर मांगो, मौला आंख हटा फरमा। मिल जाए तो रोशनियां भी मिल जाती है और किताबें भी मिल जाती है। कद जा अकुम मिनल्लाह नूर व किताब मुबीन। नूर और किताब दोनों का ताल्लुक आंख से है,
जो बंदा अंधा और नाबीना हो उसे रोशनियों का पता ही नहीं होता, अंधेरा और रोशनी उसके लिए बराबर हुआ करते हैं। किताब और खाली कोरी किताब एक बराबर होती है, कदर किताब की और पहचान नूर की फकत आंख वालों को मिलती है। जिनको रब ने बसारत दी होती है वो सिद्दीक और फारूक और उस्मान और अली बन जाता। नूर व किताब मुबीन, बुनियादी बात जब बात ने आपने समझ ली। किताब का जिक्र बाद में है, नूर का जिक्र पहले है, रोशनियों का एहतमाम पहले, किताब बाद में। अब इसकी जरा एक टेक्निकल बात समझ लें कि किताब मुबीन दो हिस्से हैं ना इस आयत के। किताब मुबीन, दुनिया में किसी को इख्तिलाफ नहीं है कि किताब मुबीन से क्या मुराद है, किसी मसलक किसी इमाम को कोई इख्तिलाफ नहीं कि किताब मुबीन से क्या मुराद है। आप जरा बताएं, अगर इतनी देर तक आप समझ गए किताब मुबीन से मुराद क्या है। जी ठीक बोला है, ऊंचा बोले ताकि बाकी भी सुने। किताब मुबीन से क्या मुराद है? दुनिया में किताबें तो बहुत हैं, किताब मुबीन फकत एक है और वो कुरान मजीद है। अल्लाह की किताबें भी जमीन पर मौजूद है, तौरात ज़बूर इंजील, मगर वो मुबीन नहीं है। उन समावी किताबों में मुबीन बिल्कुल 100% परफेक्ट और क्लियर, मुबीन उसको कहते हैं जो रोशन है, परफेक्ट है और जिसमें कोई डाउट नहीं, वो एक ही किताब है जो कुरान मजीद है। अब तर्जमा पढ़ेंगे ना हम, कज्जा अकुम मिनल्लाह नूर व किताब मुबीन, तहकीक तुम्हारे पास आया नूर और किताब मुबीन, यानी किताब मुबीन से मुराद कुरान, तहकीक तुम्हारे पास आया एक नूर और कुरान मजीद। अब सहाबे किराम जब आयत उतरती, सहाबे किराम अरबी जानने वाले थे, सहाबा को अरबी का पता था, आप और मुझे अरबी नहीं पते, हम तर्जमे पढ़ते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत सहाबा को सुनाते तो समझ आ जाती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद से आयत सहाबा को सुनाई कि तहकीक तुम्हारे पास आया नूर और किताब मुबीन। सहाबा आपस में इकट्ठे बैठ गए, दीन सीखने सिखाने के लिए तकरार शुरू हो गई कि क्या है किताब मुबीन पे। सारे सहाबा मुत्तफिक हो गए कि इससे मुराद कुरान मजीद है, इससे मुराद कुरान मजीद है। सहाबे किराम ने किताब मुबीन से कुरान समझा और मुत्तफिक हो गए नूर। अब लफ्ज नूर पर बहस हो गई, इल्म की रोशनी में, कुरान की रोशनी में, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने अपने आप को भी नूर फरमाया है। अल्लाहु नूरु समावात वल अर्ध, अल्लाह खुद नूर है, अल्लाह भी नूर। और कहीं कुरान में जिब्राइल को, फरिश्तों को नूर कहा गया है कि फरिश्ते भी नूर हैं, जन्नत भी नूर है, इस्लाम भी नूर है, कुरान भी नूर है। हर किसी ने अपनी दलील दी कि अल्लाह भी नूर, किसी ने कहा जिब्राइल नूरी है, नूर है, किसी ने कहा जन्नत नूर है। अब अगर हम, वक्त कलील है, एक एक माने की तशरीह में मैं नहीं जा सकता, मगर दो माना आपके सामने रखता हूं। कब जा अकुल मिनल्लाह नूर, अगर कोई इस नूर से मुराद जिब्राइल लेता है कि तहकीक तुम्हारे पास आए जिब्राइल और कुरान मजीद, थोड़ी बहुत बात अकल को लगती है कि जिब्राइल आता था तो कुरान लाता था, अकल को बात लगती है मगर नहीं मानेंगे, क्योंकि थोड़ी बहुत अरबी हम भी जानते हैं, थोड़ी बहुत बुनियाद हम भी जानते हैं। इस नूर से मुराद जिब्राइल हम नहीं मानेंगे, क्यों? क्योंकि जिब्राइल फरिश्ता है और यहां कौम है कि अरबियों के पास भी वही नूर, जंग वालों के पास भी वही नूर, और जिब्राइल और किसी के पास नहीं आया। जिब्राइल जब भी आया है तो एक के पास आया। अगर होता कब जाका तेरे पास आया नूर, तो जिब्राइल हो सकता था कि जिब्राइल सिर्फ हुजूर के पास आया है, जिब्राइल हर किसी के पास नहीं आया। ये वो नूर है जो हर किसी के पास पहुंच रहा है, जो हर किसी को मिल रहा है, इससे मुराद जिब्राइल नहीं कोई और नूर है। अच्छा चलो जन्नत ले लेते हैं, तहकीक तुम्हारे पास जन्नत आई, आप
खूबी जानते हैं, उलमाए कराम तशरीफ फरमा है, जन्नत एक मकान है और मकान आने जाने से पाक होता है। जन्नत हमारे पास नहीं आएगी। मुझे और आपको कहा गया है तैयारी करो, तुम सिराते मुस्तकीम पे चलो, तुम्हें जन्नत के पास जाना होगा, हमें जन्नत के पास जाना होगा। जन्नत हमारे पास नहीं आई। यहां एक ऐसे नूर का जिक्र है जिसके आने का जिक्र है। श्यामत दलाइल भी देने लगे, आयतें भी पढ़ने लगे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अच्छा खामोश हो जाओ, हमारी बहस इतनी काफी थी, मैं फैसला कराता हूं। इंतजार करने लगे। जो ही मेरे आका हुजरे से निकले, हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, ये आयत है, किताब मुबीन से मुराद तो कुरान है, हम सारे आपस में सोच रहे हैं इस नूर से मुराद कौन है। एक लम्हा भी नबियों के सरदार ताजदार खत्मे नबुव्वत ने इंतजार नहीं किया। मेरे आका ने फरमाया, अब्दुल्ला इस नूर का माना पूछना चाहता है, हुवा नूर मोहम्मद, इससे मुराद तेरे नबी मोहम्मद का नूर है। अब तर्जमा फिर पढ़े, कद जा अकुम मिनल्लाह नूर व किताब मुबीन। ए खुश नसीबो, तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारे पास आया है रब का नूर यानी मोहम्मद मुस्तफा। और कुरान मजीद, यही अल्लामा साहब आपको बयान कर रहे थे कि आया है तुम्हारे पास नूर, वो आया बशर बन के, मगर है नूर, और नूर से भी बुलंदतर कि वो नूर आया तुम्हारे पास सात किताब मुबीन के। अब दोबारा पहली वाली मिसाल पे आ जाइए कि किताब से पहले रोशनियों का बंदोबस्त रब ने मोहम्मद मुस्तफा को नूर फरमाया। कहे कुरान पढ़ने वालों और कुरान से मोहब्बत करने वालों और कुरान करके दीन संभालने वालों, सुनो, कुरान से पहले भी रोशनियों की जरूरत है। रब ने पहले मोहम्मद की सूरत में रोशनियों चराग का इंतजाम किया है। पहले अल्लाह ने रोशनी का बंदोबस्त किया है, फिर कुरान भेजा है। आप खामोश रहे क्योंकि आप इस बात तक अभी नहीं पहुंचे। अच्छा सर बताइए, जिनको पता है बाकियों को पता चले, जब कुरान की पहली आयत आई तो हुजूर की उम्र कितनी थी? बोले ना, जिसने किताबों में पढ़ा है, जिसने सुना है, जब कुरान की पहली आयत उतरी तो हमारे आका की उम्र थी 40 साल। कितनी थी? जो जाग रहा है वो सुने और बोले, जब मेरे आका दुनिया में तशरीफ, मेरे आका ने जब पहली आयत सुनाई, जिब्रील पहली बार जब हुजूर के पास कुरान लेके आए तो हुजूर की उम्र कितनी थी? बोले बजोर, ताकि साथ वाले को पता चले कितनी थी। 40 साल आका की उम्र थी और जब कुरान की आयत उतरी है, हुजूर की उम्र 40 साल थी जब कुरान की आयत उतरी। अगले 23 साल में सारा कुरान पूरा हुआ है। कोई बता सकता है कुरान की सूरतें कितनी है? आज के मिलाद का इतना तो फायदा हो, ये जो बच्चे बता रहे हैं पीछे से क्यों आवाज नहीं आ रही? कुरान में कितनी सूरतें हैं? हर घर में कुरान पढ़ा है, बाबा अम्मा के कुल में तूने कुरान पढ़वाया है। और कुरान कितनी जिल्दें तुम्हारे घर में पढ़ी हैं? मुसलमान है, पढ़ा हुआ है, कोई 10-12 होंगे जिन्होंने कुरान नहीं पढ़ा। कितना ताल्लुक हमारा कुरान से, इसके मुस्तफा का भी दावा कि नबी से ताल्लुक, और कुरान पर भी यकीन कि ये अम्मा अब्बा को भी बख्शवाएगा, मुझे भी बख्शवाएगा। मगर अफसोस इस बात की कि हमें ये भी बताना हो कि महबूब पर कुरान कब उतरा है, और हमें ये भी बताना हो कि कुरान की सूरतें कितनी हैं, तो मिलाद मनाने का फायदा, फिर नमाजें पढ़ने का फायदा, आज कम अज कम इतना फायदा हो जाए आज मोहतरम जनाब मुनीर साहब की इस महफिल का कि हमें ये तो याद रहे। बोले बच्चे नहीं बोलेंगे, अब जो हाफिज बैठे हैं कारी, आप बोलेंगे कितनी सूरतें हैं कुरान की,
अब भी आते बोले ताकि साथ वाले को भी पता चले कुरान अल्लाह के कलाम नबी की लाई हुई किताब में कितनी सूरतें हैं 100। अब अगला जुमला कितनी आयतें हैं 6000। ये कौम छक्का पसंद है, छक्के पसंद करती है हर मामले में, सिर्फ क्रिकेट में नहीं, जहां भी जाती है मत छक्का लग पोवेगी हर जगह। ये शॉट कट एक गेंद पे 6-6 कमाने की आदी है ये कौम। अल्लाह ने भी आसान फिगर रखा है कुरान की आयतें ताकि कोई भूले ना। छक्के का जिक्र सुन के उम्मीद है आप नहीं भूलेंगे। कुरान की आयतें हैं 6000 600। पिछले सारे इकट्ठे बोलेंगे तब मैं आगे चलूंगा ताकि कयामत के दिन कुरान को मैं कह सकूं कि इनको मैं याद करा के आया था, मैं जजा दे सकूं। 114 सूरतें याद हो गई, अब बताइए कितनी आयतें हैं कुरान की। मेरा दिल अब भी खुश नहीं हुआ, कितनी आयतें हैं 6666। पहली आयत आई जब मेरे आका की उम्र थी 40 बरस और 63 बरस पूरे हुए तो 23 साल में 6666 आई हैं। कर साहेब सिर्फ कुरान नहीं 23 साल में सारा इसरा तौहीद रिसालत आखरत सारा अकीदा नमाज रोजा हज ज़कात हलाल हराम शराब जुआ कबर आखरत जन्नत दोज़ख 23 साल में सारा कुरान सारा इस्लाम सारे अहकामात 40 साल तक कुछ नहीं आया और 23 साल में सब कुछ आया। बंदा सोचे ऐ अल्लाह जब आका की उम्र 63 साल थी तो आधी आधी कर लेता, 30 साल की उम्र में कुरान आता तो उम्मत को समझने के लिए 33 साल मिल जाते और आका को तो 20 साल में दुनिया ने अपना रहबर मान लिया था, रहनुमा मान लिया था। सादे कौरमीन 20 साल की उम्र में आका मक्का वालों के फैसले किया करते थे। अगर 20 साल की उम्र में कुरान की पहली आयत आ जाती तो मुसलमानों को कुरान समझने के लिए 43 साल मिल जाते, मगर नहीं, रब ने 40 साल तक एक भी आयत नहीं दी, अगली 23 साल में सारा कुछ अदा कर दिया है। कुरान इस्लाम अमल नमाज रोजा जिहाद तबलीग एवरीथिंग सब को 23 साल अकल पकड़ के बैठ गए कहा हाँ आओ रब ने तकसीम की है मुस्तफा को समझने के लिए, रब ने 40 साल दिए आप बंदे इंसान मुस्तफा को समझ, अभी नमाज रोजा कुरान तौहीद को छोड़ तू मेरे महबूब को समझ, सूरत देख सीरत देख चांद देख ढाल देख काम देख गुफ्तार देख सजरा देख नसब देख हसब देख सब कुछ देख सत्ता पा मुस्तफा को देख 40 बरस मुस्तफा को समझ ले, जिसको मुस्तफा समझ आ गए अगले 23 साल में सब कुछ उसके सीने में उतर ले। तकबीर यार सुनते थे अरबी इल्म वाली जब तमाम समझने के लिए 40 बरस दिए और सारी तालीमात को समझने के लिए सिर्फ 23 साल दिए हैं। कुछ लोग तालीम तालीम तबलीग तकलीफ मसले मसाइल किताब किताब करते रहते हैं, का ये किताबें वैसे समझ नहीं आती, जो मुस्तफा को समझ जाता है कुरान खुद सीने में उतर जाता है, और जो मुस्तफा को नहीं समझ सकता इमाम बुखारी फरमाते फिर कुरान उसके गले से नीचे नहीं उतरता है। कच्चाकल मिनल्लाह नूर, रब ने 40 साल पहले चराग मुस्तफा जलाया है, रब ने 40 साल पहले नूर मुस्तफा रोशन किया है कि पहले अंधेरों से निकल के नूर के पास आ जाओ, 40 बरस मुस्तफा को समझो बाकी इस्लाम आसान हो जाएगा। रब ने तकसीम की है, जात मुकद्दम है, तालीमात बाद में है। आज भी यही उसूल है, आज हमें तालीमात में गुम कर दिया जाता है, किताबें पढ़ाई जाती है मगर जात से बेगाना किया जा रहा है। ये चराना ये नात
ये झंडियां, ये कवालियां, ये इसमें कलमे नहीं होते। इसमें हम नमाज रोजे सीखने सिखाने की बात नहीं करते। ये हमें तस्लीम है कि जुलूस में नमाज सिखाने की बात नहीं होती, जलसे मिलाद में कलमा सिखाने की बात नहीं होती। दुनिया इसीलिए इसको बिदत कहती है, सारी रात बैठे रहते और एक मसला नहीं समझते, सारी रात बैठे रहते हैं और एक कलमा याद नहीं करते। कलमे याद करने के मौके और है, नमाज दुरुस्त करने के मौके और है। ये जो जलसे मिलाद है, ये फकत साथ मुस्तफा को समझने का जलसा है, ये साथ से जुड़ने का जलसा है। साल में एक बार हम गलियां सजाते हैं, बाजार सजाते हैं, गांव सजाते हैं, ताकि दुनिया को पता चले सिर्फ किताब के लिए नहीं आए, हम जीते मरते मुस्तफा की जात के लिए। सिर्फ किताब के लिए नहीं, किताब से जन्नत मिलती है और जात मुस्तफा से खुदा मिल जाता है। قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, تحقیق تمہارے پاس آئے مصطفیٰ, جو ترتیب رب نے رکھی ہے تم بھی وہی رکھو کہ پہلے مصطفیٰ کو سمجھو پھر دین کو سمجھو۔ جو مصطفیٰ کو چھوڑ کے دین کو سمجھے گا وہ بھٹکتا رہے گا, وہ گمراہی کے رستے پہ پلٹتا رہے گا۔ کامیابی و کامرانی اس کی ہے جو پہلے در مصطفیٰ پہ آ جائے۔ آخری روایت پر بات ختم کی, یہ کتنی قیمتی بات ہے۔ کتاب مبین اور نور, ایسی حدیث جس کا کوئی انکار نہیں کرتا, ہر کوئی بیان کرتا, کوئی بھی امام اس حدیث کا, امام بخاری, امام مسلم, کوئی بھی انکار, بڑی توجہ سے سنے تاکہ اسی جگہ پہ میں بات کو کلوز کروں۔ مسجد نبوی کے کونے میں صحابہ کرام بیٹھے تھے, جتنے بھی بیٹھے ہیں تھوڑے نہیں ہیں, زیادہ۔ مسجد نبوی کے کونے میں صحابہ کرام بیٹھے ہیں, کچھ باتیں کر رہے ہیں, کچھ کام کر رہے ہیں۔ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے سے نکلتے ہیں اور تیزی سے صحابہ کے پاس آ کے کھڑے ہو کے پوچھتے ہیں, موت کیا ہو رہا ہے, کیا کر رہے ہیں؟ آقا نے صحابہ سے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ سادہ سی بات ہے, سڑک پہ ایک بندہ آتا ہے اور دروازے میں کھڑے ہو کے پوچھتا ہے کیا کر رہا ہے۔ حالانکہ اسے نظر آ رہا ہے کہ ایک بندہ تقریر کر رہا ہے, باقی سن رہے ہیں, اور کیا ہو رہا ہے, نظر آ رہا ہے۔ مسجد نبوی میں ہوں صحابہ کیا کریں گے, نہ ان کے پاس موبائل تھے, نہ لڈو تاش تھے, صحابہ تھے, کیا کرتے آپس میں بیٹھتے تھے؟ اور صحابہ سے تو توقع نہیں کہ مسجد نبی میں بیٹھ کے وہ دنیا داری کی باتیں کریں۔ نبی کے تربیت یافتے تھے, آقا ان کے پاس کھڑے آ کے پوچھتے کیا کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ آقا نے پوچھا, صحابہ کرام نے فرمایا, یا رسول اللہ, بڑی توجہ, آج ساری رات بیٹھنے کا مزہ آ جائے گا۔ فرمایا, یا رسول اللہ, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور اس احسان کا ذکر کر رہے ہیں جو رب نے ہم پر کیا ہے۔ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور من کا لفظ استعمال کیا, اس احسان کا ذکر کر رہے ہیں جو ہم پر اللہ نے کیا, یعنی اللہ کا, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث, یہ رب نے فرمایا کہ مومنوں میں نے تم پر احسان کیا ہے, کیا کہ تمہیں محمد مصطفیٰ عطا فرمایا ہے۔ یا رسول اللہ, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور رب کے احسان کا ذکر کر رہے ہیں, یعنی آپ کا ذکر کر رہے ہیں۔ صحابہ نے واضح لفظوں میں فرمایا, یا رسول اللہ, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور آپ کا ذکر کر رہے ہیں۔ یہ نہیں فرمایا جی ہم نماز سیکھ رہے ہیں, ہم کلمے سیکھ رہے ہیں, ہم مسئلے ڈسکس کر رہے ہیں, ہم گردانے یاد کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں کہا۔ فرمایا, اللہ کو یاد کر رہے ہیں اور آپ کو یاد کر رہے ہیں۔ اب کہنے والے صحابہ کرام ہیں, آپ یہاں بھی کوئی آئے اور پوچھے کیا, قاری صاحب کہے جی نعتیں سن رہے ہیں, وہ چپ کر کے چلا گیا۔ قاری صاحب جو کہہ رہے ہیں, میں نے نہیں کہا, قاری صاحب نے جو کہا نعتیں, تو وہ خوش ہو کے واپس چلا جائے گا۔ کہنے والے صحابہ ہیں, سننے والے مصطفیٰ ہیں۔ صحابہ نے جب فرمایا کہ یا رسول اللہ, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, آپ کا ذکر کر رہے ہیں, پتا ہے دوستو آقا نے کیا فرمایا؟ آپ کی زبان بولوں یا عربی میں بولوں؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سنا, مزہ آئے گا اپنی۔ حضور فرمائے, قسم چاہو۔ اچھا اور سادہ کر دیتا ہوں, دو بندے بیٹھے ہو نا,
और वापस में गपशप लगा रहे हो। तीसरा दोस्त आ जाए सलाम अलैकुम, तो वाह यार कितनी उम्र है तेरी, हूने ते को याद किया। वो पता है क्या कहते हैं, कसमें। ये मतलब नहीं कि झूठ बोल रहे हैं, वो मोहब्बत का इजहार, कसमें। अच्छा कसम चाहो यानी वो अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा होता है। मतलब ये नहीं कि सहाबा ने फरमाया या रसूल अल्लाह, अल्लाह को याद कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं। और कमा कान आका ने फरमाया कसमें। अब जब आका ने फरमाया हलफ उठाओ, हलफ उठाओ, हलफ उठाओ कि तुम वाकई यही काम कर रहे थे कि मुझे याद। अब बताएं हलफ उठाने की जरूरत थी कोई ना, इतबारे की बात है। उसने फरमाया कसम चाहो यही काम कर रहे थे, कसम चाहो यही काम कर रहे थे। सहाबा ने फरमाया अल्लाह की कसम आका आपको याद कर रहे थे और अल्लाह को याद कर रहे थे। अब हुजूर मुस्कुरा पड़े, ये मत समझना कि मुझे तुम पे एतबार नहीं है। ऐसे सहाबा से कसम क्यों उठवाई, ताकि कयामत तक लोगों को पता चल जाए, इमाम बुखारी और मुस्लिम के पढ़ने वालों को पता चल जाए कि मस्जिद में सिर्फ कलमे और कुरान नहीं बल्कि जिक्र मुस्तफा की महफिलें भी सजा करती थी। और सहाबा के जज्बे सिर्फ कब्र से डरने के नहीं बल्कि नाते मुस्तफा की मजलिस से भी सजा करती थी। सहाबा ने फरमाया कसमें या रसूल अल्लाह तुम्हारी नात पे पड़ दे, आपका जिक्र कर रहे हैं। मेरे आका ने फरमाया हाँ हाँ, मैं तुमसे हलफ इसलिए लेना चाहता था कि तुम बाहर बैठे थे, मैं मोहम्मद अपने हुजरे में था, जिब्राइल अलैहि सलाम आए, फरमाया या रसूल अल्लाह रब हुक्म दे रहा है कि जरा बाहर आइए, सहाबा जो काम कर रहे हैं रब को इतना पसंद आया है कि रब ने हुक्म दिया है सहाबा को रब का सलाम पहुंचाया। आका ने पूछा, मैं पूछूं तो सही कि ये कैसा काम हो रहा है कि अरसों से सलाम आ रहा है। अल्लाह ने नबी को हुजरे से उठाया, फिर सहाबा के पास भेजा कि ये जो काम कर रहे हैं इनका सलाम बनता है। ये हदीस मुबारक ये बता रही है कि जो लोग उठ के रातों को और जो लोग काम काज छोड़ के मिल के नबी का जिक्र करते हैं, ये कोई आम बात नहीं। इधर नबी की महफिल सजती है, उधर अर्ज से सलाम आया करते हैं। अल्लाह नबी की नात जहां सजती है वहां अर्श से सलाम आया करते हैं। ये तो इस हदीस से इस्तेदलाल था कि रब ने खुद नबी को हुक्म दिया कि आप उठे। अब यहां दो मजे ले ले, रब सलाम भी भेजता है तो डायरेक्ट भी भेज सकता है, मगर मुस्तफा को कहा जो आपकी नात पढ़ रहे हैं इन्हें अपनी सभा से रब का सलाम दे दीजिए। वह पता यह चलो कि महफिल नात में सलाम रब का होता है, सभा मुस्तफा की होती है। आका अपने उम्मतियों का नाम लेके सलाम अता फरमाते हैं। इसकी कोई कुरानी दलील पूछना चाहे तो इतना काफी है, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू, ईमान वालों मुस्तफा पे सलात भेजो। मौला क्या मिलेगा, शार्ट से जवाब दे जन्नत दे दूंगा का नहीं, एक बार मेरे महबूब को सलाम करो मैं रब 10 बार जवाब अता फरमाऊंगा। ये जो रात होती है ये रब से सलाम लेने की रात होती है। आप इस वक्त तक बैठे, कमाल है कि सरे शाम अब तक इतने जोक से बैठना, ये तेरा कमाल नहीं है, ये मदीने से आने वाले नूर का कमाल है। इतनी देर तक महफिलें नहीं जमी रहती और फिर हम जैसे आम बंदे बोल रहे हों और सारा रात आपको बिठाए, ये जो बैठा है ये बैठा नहीं बिठाया गया। दुआ करता हूं अल्लाह रब्बुल इज्जत आज के जमाने में नूर भी अता फरमाए और किताब भी अता फरमाए। जैसे मोहतरम जनाब किबला लामा साहब ने इत्तेहाद उम्मत का दर्श और दावत दी, मुझे खुशी हुई है कि ये पैगाम और वसी जरफी का बहुत कम मिलता है। जिसको देखो वो यही कहते हैं आओ मेरी जमात में आ जाओ,
बाकी सारे गुमराह हैं, गलत हैं। आओ हमारे झंडे उठा लो, आओ ये पैगाम मैंने यार झांग के फरजंद डॉक्टर ताहिरुल कादरी से सुना है पूरी दुनिया में के मसलकों। आज बाबा गुरु नानक ननकाना के बाबा गुरु नानक का जो गुरुद्वारा है आज वहां मिनहाजुल कुरान के जेर एहतमाम महफिल मिलाद हो रही है। शिक्षा तारीख में पहली बार इसे काम कहते हैं, पहली बार तारीख में सिख बैठे हैं और डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के बेटे डॉक्टर हुसैन महियुद्दीन खिताब फरमा रहे हैं। अभी जाइए नेट खोलिए, देखिए तारीख में पहली बार और सिखों के गुरुद्वारे में। अरे ये असर है तो ताहिरुल कादरी की मोहब्बत का है, ये असर है तो उस तबलीग का है, वगरना फतवे और दूर दूर हट जाओ, फलाम भी हट जाए तो कौन करीब आए। आज अगर गिरजों में महफिल मिलाद हो रही है सदी में, अब गुरुद्वारे में हो रही है, मंदिरों में हो रही है, तो ये किसी ने अपनी मैं मिटा के फतवे सुन के फतवे लगे ना, वो जी ईसाइयों के पास चले गए, वो जी फलां के पास चले गए, वो फलां की महफिलों में चले गए। वो इसीलिए गए थे कि जो आका का नाम नहीं सुनता हम पत्थर खा के उनको हुजूर का नाम सुनाएंगे। ये इत्तेहाद उम्मत का दर्श मैंने अल्लामा साहब की जबान से सुनकर दिल बाग बाग हो गया। और इससे आगे मैं इजाफा करता हूँ कि इस वक्त मुआशरे में दो तबके हो गए हैं, नूर वाले अलहदा हो गए हैं, किताब वाले अलहदा हो गए हैं। किताब वालों ने कुरान मदरसा बनाकर नूर से जाहिरी ताल्लुक तोड़ दिया। नूर वाले नाते सुन लेते हैं, जुलूस निकाल लेते हैं, लंगर पका लेते हैं, मगर फिर नमाज से ताल्लुक नहीं और कुरान से ताल्लुक नहीं है। इन दोनों की महरूमी है। आइए हम नूर वाले भी हैं और किताब वाले भी हैं। नूर वालों के जहन में यह डाल दिया गया है कि बस नात पढ़ो, जोर लगाओ, जुलूस निकाओ, बात बख्शे गए हो, बस यही बात, फिर नमाज से ताल्लुक नहीं, कुरान से ताल्लुक नहीं, मस्जिद से ताल्लुक नहीं। समझते ये हैं कि बस उस पे चले गए, मिलाद मना लिया, बाकी सही जानन दी। ऐसा नहीं होगा। जो जान बूझ कर कुरान नमाज और फराइज को छोड़ेगा उसको ये झंडियां, ये बत्तियां, ये चरागा, ये जलसे फायदे नहीं देंगे। ये सारी चीजें फायदा तब देती हैं जब बंदा पांच वक्त का नमाजी हो जाए, फर्ज का तारिक नफलों और मुस्तहब से महरूम रह जाता है, फर्जों का तारिक अजर और सवाब से महरूम रह जाता है। आइए हम नूर वाले भी हैं और किताब वाले भी हैं। और वो किताब अभी मैं सड़क के किनारे छोटे छोटे बच्चों को देख के आया जो मदरसे में बैठे रात भर तक कुरान पढ़ रहे थे ऐसे दूर अफ्तादा इलाके में, और बताया कि ऊपर बच्चियों का मदरसा है, किताब वाले बन जाएं, कुरान को आम करें, कुरान को आम करने वालों की मदद करें, उनकी मुआवनत करें और फिर नूर वाले बन जाएं। इंशाअल्लाह नूर भी मिलेगा और किताब मुबीन भी मिलेगी। दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको आखिरी दम तक यूं इश्क की दौलत और हुज़ूर की इत्तेबा अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर।